खैर खून खासी खुशी बैर प्रीति मदपान, रहीमन दाबे ना दबे जानत सकल जहान। 7 बातें ऐसी हैं जो किसी की लाख कोशिशों के बावजूद भी छुपी नहीं रह सकती। ये 7 बातें हैं खैर मतलब सेहत, खून मतलब कत्ल, खांसी खुशी बैर यानी दुश्मनी, प्रीति यानी प्रेम और मदपान मतलब शराब का नशा। इन बातों को आप लाख कोशिश कर लें कि जाहिर नहीं होने देंगे, लेकिन ये अचानक जाहिर हो ही जाती हैं।